ગુજરાતની ભરૂચ અને ભાવનગર બેઠક પર આમ આદમી પાર્ટી ચૂંટણી આજ ગુજરાતમાં ગઠબંધન થયું છે એમાં ભરૂચ સીટ પર જે મારા નામની જાહેરાત થઈ છે અમે વધાવી લઈએ છીએ એમાં મલ્લિકાર્જુન ખડગેજી રાહુલજી પ્રદેશ પ્રમુખ શક્તિસિંહ ગોહિલજી અને ભરૂચના અહેમદ પટેલ સાહેબના પરિવાર મુમતાજજી અને ફૈજલજીનો અમે ખૂબ ખૂબ આભાર માનીએ છીએ સાથે સાથે એમને વિશ્વાસ આપીએ છીએ કે કોંગ્રેસના તમામ સાથી મિત્રોને અમે સાથે લઈને એમને વિશ્વાસમાં લઈને અમે આગળ વધીશું સાથે બેસીને રણનીતિ બનાવીશું અને ભરૂચ લોકસભા જીતીને અમે સ્વર્ગીય અહેમદ પટેલજીને અમે શ્રદ્ધાંજલિ આપીશું આજે અમારે સ્વાભિમાન યાત્રાનો આજે ત્રીજો દિવસ છે ત્યારે કોંગ્રેસના ભરૂચના ભરૂચ જિલ્લાના પ્રમુખ રાજેન્દ્રસિંહ સાથે સાથે એમના તમામ આગેવાનોને આવનાર દિવસોમાં આ યાત્રામાં અમારી સાથે જોડાય વધારેને વધારે લોકો સાથે જનસંપર્ક કરીએ એ માટે પણ આમંત્રણ આપું છું અને એમને પણ વિશ્વાસ આપું છું કે આ લોકસભાની ચૂંટણી લોકતંત્ર બચાવવા માટે લોકહિત માટે આપણે બધા સાથે રહીને એક તાકાતથી જો रणनीति बनाई बनाए तो चौकस भरूच लोकसभा अपने अपना इंडिया गठबंधन ने देखिए गांधी परिवार मेरा परिवार है और जो भी आज डिसीजन लिया गया है वो मैंने मीडिया में अभी सुना मैं दिल्ली अभी शाम को जा रहा हूं और हाई कमांड से वापस बात करूंगा आपको अभी भी आशा है कि कुछ देखिए नॉमिनेशन के लिए बहुत टाइम है इलेक्शन के लिए भी बहुत टाइम है काफी कुछ हो सकता है फाइनल होते है, तो आप सरकार देंगे या फिर जी आप जानते हैं कि हमारी जो रिलेशनशिप है कांग्रेस की भरूच डिस्ट्रिक्ट के साथ हम यहाँ पर उनकी लोगों की आवाज बहुत सालों से बन के आ रहे हैं मेरे लेट फेताजी श्री अहमद पटेल भी भरूच के लिए उन्होंने बहुत काम किया है ये हमारी सीट है ये हमारी कॉन्स्टिट्युएंसी है बेशक अगर अलायंस में ये आज अनाउंस हुआ कि आम आदमी पार्टी को भरूच लोकसभा सब... मैं और मेरे पार्टी वर्कर्स जो हैं हम तो बिल्कुल इसके विरोध है लेकिन जो पार्टी बोलेगी वो हमें स्वीकार हमें स्वीकार करना पड़ेगा पार्टी ने बोला है चेतन वसा वही मैं अभी दिल्ली जा रहा हूं मैं हाईकमान से बात करने वाला हूं उसके बाद मैं और बोलूंगा चेतन तो वसा का कल ट्वीट है कि मैंने राहुल गांधी को वादा किया है और अभी भी वादा दिया है मैं जरूर जीत के आऊंगा अगर हमें अगर बिल्कुल कांग्रेस यहाँ से लड़े चैतन वसा का अभी स्टेटमेंट आया है कि मुमताज जी और फैजल भाई और भरुष की जो कांग्रेस पार्टी हम मिलकर ये इलेक्शन लड़ने वाले हैं तो उसके बारे में क्या जी चेतक भाई जो बोलना चाहते हैं उनको बोलने दीजिए ये अलायंस जो है जो हुई है गठबंधन ये डेमोक्रेसी के लिए जरूरी है तो हम मिल लड़ेंगे लेकिन अभी बात खत्म नहीं हुई है अभी किस्सा जारी है तो चेतन साहब मेरे मैं जो करूंगा जो मेरे पार्टी वर्कर्स पार्टी वर्कर्स और मैं जो डिसाइड करेंगे मैं वही करूंगा जो वो कहेंगे अगर गठबंधन होता है तो कांग्रेस को कितना नुकसान हो सकता है को कांग्रेस तो जड़ है भरूच डिस्ट्रिक्ट में ज्यादा नुकसान नहीं होगा मैं, मैं अभी ऑर्गेनाइजेशन में मेरी जब से मैं मैदान में आया हूँ मुझे ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रॉन्ग बनाना है और मैं लोगों की आवाज बनूंगा बना हुआ हूँ पहले से और बनते रहूंगा उलताजी और आपका स्टैंड क्या रहेगा मेरा स्टैंड है कि मैं और मेरे पार्टी वर्कर्स जो चाहेंगे मैं वही करने जाऊंगा आगे आप चैतर वो सात हो जाए मेरे पार्टी वर्कर्स जो कहेंगे मैं वही करूँगा चैतन ने ऐसा भी कहा है की बैठक है जो हम जीत के पटेल को सदन मैं उनका स्टेटमेंट वेलकम करता हूँ વાત મા ન્યૂઝ લાઈવ ઉપર સાંજે સાડા પાંચ કલાકે લાઈવ દરમિયાન વાત કરવા સત્તાણું બે બાવન જીરો એકસઠ પચીસ ઉપર કોલ કરવો